हेलो दोस्तों, आशा करता हूँ आप लोग ठीक होंगे। आज की वीडियो का टॉपिक है, अगर आपके पास भी कोई एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन है और उसमें आपको साउंड का इशू आ रहा है, मतलब आप जब फ़ोन पे बात कर रहे हो तो आपके यहाँ से साउंड नहीं आ रहा, आप बात नहीं सुन पा रहे अगले बंदे की, या फिर जो आपका स्पीकर है उसके अंदर से भी साउंड नहीं आ रहा, तो इस वीडियो में इस इशू को रिजॉल्व करेंगे। और ये जो प्रॉब्लम होती है, बेसिकली दो रीज़न होते हैं इसका। पहला होता है सॉफ्टवेयर रीज़न, दूसरा होता है हार्डवेयर रीज़न। पहले हम सॉफ्टवेयर रीजन की बात कर लेते हैं। तो उसके लिए आप क्या कर सकते हो, अगर सॉफ्टवेयर वाइज कोई इश्यू हो सकता है जो कि आप फिक्स कर सकते हो, तो उसके लिए सबसे पहले आपने क्या करना है, सेटिंग्स वाले ऑप्शन पे जाना है। सेटिंग्स वाले ऑप्शन पे जाओगे तो यहाँ पे आपको ना जो साउंड का ऑप्शन है वो ढूंढना है सेटिंग के अंदर। यहाँ पे देखिए मुझे साउंड का ऑप्शन मिल गया है। आपने एक चीज का ध्यान रखना है कि जो रिंगटोन और मीडिया और अलार्म, इन सब का जो साउंड का जो रेट है ना, पूरा फुल होना चाहिए। कभी कभी क्या होता है कि आप साउंड कम कर देते हो, आपको पता नहीं चलता। मीडिया का साउंड अगर आपने कम कर दिया तो उसकी वजह से भी आपके कोई भी मीडिया रन करोगे तो उसमें साउंड नहीं आएगा। तो मेक श्योर कि ये सारा फुल पे होना चाहिए। ये तो एक कॉमन बेसिक चीज है जो आपने ऑलरेडी चेक कर लिया होगा। इसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप आपने लेना है कि अगर आपने रिसेंटली आजकल में कोई एप्लीकेशन अपने फ़ोन में इंस्टॉल करी है और उसके बाद से आपको ये इशू आ रहा है कि आपके फ़ोन में स्पीकर या फिर साउंड का इशू आ रहा है आपके फ़ोन में, तो उस एप्लीकेशन को आप इमीडिएटली अनइंस्टॉल कर दो। तो आप किसी भी फ़ोन में एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल करना बहुत ही ईजी होता है। तो उसके लिए आपने सिंपली उस एप्लीकेशन पे प्रेस करके रखना है और यहाँ से इजीली आप इसको यहाँ से अनइंस्टॉल कर सकते हो। तो पॉइंट ये है कि अगर आपने आजकल में कोई ऐसा एप्लीकेशन अपने फ़ोन में डाला है जिसके बाद से आपको ये इशू आ रहा है, तो उस एप्लीकेशन को आप इमीडिएटली अनइंस्टॉल कर दो। इसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप आपने लेना है कि अपने फ़ोन को अपडेट कर दो। कभी कभी क्या होता है कि अगर आपका जो फ़ोन है वो आउटडेटेड है तो छोटे मोटे बग्स की वजह से आपके फ़ोन में इस तरह का इशू आ सकता है। तो अपने फ़ोन को अपडेट कर दो। तो उसके लिए आपने सेटिंग वाले ऑप्शन पे जाना है, सिस्टम के अंदर जाएंगे, यहाँ पे आपको दिख जाएगा सिस्टम अपडेट, और यहाँ से अपने फ़ोन को अपडेट रखो हमेशा। क्योंकि अगर आपका फ़ोन अपडेट रहेगा तो आपको छोटे मोटे बग्स होते हैं ये आपको तंग नहीं करेंगे। इसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप आपने लेना है, आपने क्या करना है, सेटिंग के अंदर जाएंगे, ऐप्स के अंदर जाएंगे, जो एप्लीकेशन आपके फ़ोन में इंस्टॉल है। तो ऐप्स के अंदर हम गए, यहाँ ऐप्स के अंदर गए, यहाँ पे आपको ये सारे ऐप्स दिखा देगा जो आपके फ़ोन में इस टाइम पे चल रहे हैं। अगर आपने अपने किसी एप्लीकेशन में ऐप में कोई गलत सेटिंग कर दी है जिसकी वजह से आपको ये इशू आ रहा है, तो उसको भी आप सॉल्व कर सकते हो। तो ये सारे एप्लीकेशन आपको यहाँ दिख रहे हैं। यहाँ पे आप जो थ्री डॉट दिख रहे हैं, आपने इस पर क्लिक करना है। आपके केस में जो थ्री डॉट्स हैं यहाँ पे भी हो सकते हैं टॉप पे, तो आप देख लेना। थ्री डॉट्स पे मैंने क्लिक किया, यहाँ पे देखिए मुझे ऑप्शन मिल जाएगा रीसेट ऐप प्रेफरेंसेस। तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ। तो ये क्या करेंगे, जितने भी एप्लीकेशन आपके सिस्टम में इंस्टॉल हो रखे हैं उनको डिलीट नहीं करेंगे, ना ही उनका डेटा डिलीट करेंगे। ये बस उन एप्लीकेशन को डिफ़ॉल्ट मोड पे लेके आ जाएंगे। मतलब जो डिफ़ॉल्ट मोड में वो एप्लीकेशन इंस्टॉल हुई थी उसी मोड पे आ जाएगी एप्लीकेशन। अगर कोई गलत चेंजिंग आपसे हो गई है तो रीसेट पे क्लिक कर देना। कोई भी डेटा लॉस नहीं होगा, कोई भी डेटा डिलीट नहीं होगा, ना कोई एप्लीकेशन डिलीट होगा। रीसेट पे क्लिक कर देना, और रीसेट होने के बाद अपने फ़ोन को, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अपने फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट कर देना। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, रीस्टार्ट कर देना अपने फ़ोन को। और एक जो फाइनल स्टेप आप ले सकते हो, जो पूरा फाइनल स्टेप होता है कि अपने फ़ोन को एक बार फैक्ट्री रीसेट कर दो। तो उससे क्या होगा कि आपका फ़ोन जो है पूरा डिफ़ॉल्ट मोड पे आ जाएगा। जैसे आप नया फ़ोन परचेज करते हो ना, वैसे ही आप बन के आ जाएगा। तो उससे आपको एटलीस्ट ये कंफर्म हो जाएगा कि कोई हार्डवेयर, मतलब कोई सॉफ्टवेयर इशू उसके अंदर नहीं है। जो भी इशू है वो हार्डवेयर इशू है। तो फ़ोन को रीसेट करना बहुत ही ईजी है। आपने सेटिंग वाले ऑप्शन पे जाना है, यहाँ पे आप सर्च वाले बॉक्स पे रीसेट लिखोगे, यहाँ पे आपको रीसेट का ऑप्शन मिल जाएगा, और यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा फैक्ट्री डेटा रीसेट। इस पर आप क्लिक करोगे ना, तो आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है, जितनी भी एप्लीकेशन है, वो सारी रिमूव हो जाएंगी, सब कुछ डिलीट हो जाएगा, और आपका फ़ोन जैसे नया फ़ोन आपने परचेज किया था वैसे बन के आ जाएगा। और इससे क्या होगा कि आपके फ़ोन के अंदर जो भी सॉफ्टवेयर इश्यूज होंगे ना, वो सारे रिजॉल्व हो जाएंगे। अब इसके बाद भी अगर आपको इशू आ रहा है साउंड का, आपका स्पीकर में से आवाज़ नहीं आ रही, दैट मीन्स कि कोई हार्डवेयर इशू है। हार्डवेयर इशू आपके स्पीकर में भी हो सकता है। तो इसके लिए आपको इसके किसी फ़ोन की शॉप में लेके जाना पड़ेगा ताकि वो स्पीकर जो है उसको रिप्लेस कर दे, या फिर ये वाला जो स्पीकर है इसको रिप्लेस कर दे। तो ये जो दो मेथड है जो मैंने आपको बताएं, एक सॉफ्टवेयर वाइज, एक हार्डवेयर वाइज। सॉफ्टवेयर वाइज तो आप ठीक कर सकते हो, पर हार्डवेयर के लिए आपको किसी फ़ोन की शॉप में जाना पड़ेगा। तो ये कुछ मेथड है जिनको अप्लाई कर सकते हो।